जैसे ही बाइक चला के बंद करते हैं तो ये आवाज सुनाई देती है। लेकिन क्या कभी सोचा कि ये आवाज क्यों आती है और कहां से आती है? तो ये तो पता ही होगा कि इसके इंजन से कितनी पॉल्यूटेड गैस निकलती हैं। तो इसी पोल्यूशन को कम करने के लिए इसके एग्जॉस्ट पाइप में कैटालिटिक कन्वर्टर लगा होता है और जब तक इंजन चालू रहती है तब तक ये गर्म होते रहता है और इस कन्वर्टर की जाली फैल जाती है। लेकिन जैसे ही गाड़ी बंद होती है तो ये कन्वर्टर ठंडा होने लगता है और जो फैला हुआ था वो सिकुड़ने लगता है। अब क्योंकि ये कन्वर्टर मेटल की जाली होती है इसलिए सिकुड़ने से आवाज आती है।